और फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल में। दोस्तों हम आपके लिए लेके आए एक और लेटेस्ट अपडेट। दोस्तों ये आई आपके यूके ट्रिपल की ओर से 6/8/21 आज की डेट का नोटिस है। दोस्तों संवाद नंबर 145। इसमें दोस्तों बताया गया कि दिनांक 16, 17, 18, 8 को आयोजित टंकन आंसुलिपि परीक्षा के संबंध में दोस्तों आप लोगों का जो स्टेनो का जो स्किल टेस्ट होने वाला है दोस्तों उसकी डेट यूके ट्रिपल द्वारा जारी कर दी गई है। तो दोस्तों देखिए इसमें बताया गया कि प्रिय अभ्यर्थी उत्तराखंड विधिक सेवा चयन द्वारा माननीय उच्च न्यायालय के अधीनस्थ न्यायालय में आंसुलिपि के अवशेष पदों पर चयनित टंकण एवं आंसुलिपि परीक्षा तथा लेखा लिपि के पदों पर चयन एवं टंकण परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। निम्नानुसार विवरण दे रखा है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए आपका आंसुलिपि और लेखा लिपि का दे रखा है इसमें। तो दोस्तों जो आपका एग्जाम है वो इन सेंटरों पे कंडक्ट कराए जाने वाले हैं दोस्तों। साथ ही दोस्तों आंसुलिपि का जो डेट है वो 16/8/21 का है। उसके अलावा आंसुलिपि का सेकंड डेट 17/8 को है और उसी दिन से आपके लेखन लिपि के भी एग्जाम हो जाएंगे। और ये एग्जाम दोस्तों आपके 16, 17, 18 3 दिन चलने वाले हैं दोस्तों। इसमें बताया गया कि आंसुलिपि में टोटल कैंडिडेट 330 कैंडिडेट्स सेलेक्ट हो रखे हैं दोस्तों। और जो आपका लेखा लिपिक है उसमें 589 कैंडिडेट्स सेलेक्ट हो चुके हैं। और दोस्तों इसकी प्रवेश पत्र जो बोर्ड के द्वारा जल्दी आपको वेबसाइट पर अवेलेबल हो जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों आप सभी लोगों को हमारे चैनल में जुड़े रहें दोस्तों और बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों। फिर मिलते हैं दोस्तों एक और के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।